भाई मेरे हाथ में देखो ये क्या है। देख लिया? देख लिया क्या? अब इसका सही यूज़ करते हैं। कैसे सही यूज़ करते हैं? देखो, ये रखा मैंने यहाँ। ठीक है, अब लगाता हूँ इस पर मोबाइल और बनाता हूँ वीडियो। भाई मेरी शक्ल देखो कैसी है। अच्छी नहीं है, मैं वीडियो बना रहा हूँ। शक्ल अच्छी नहीं है तब भी वीडियो बना रहा हूँ। मेरी प्रोफाइल चेक करो जाके। किसी पे 400 व्यू, किसी पे 500 व्यू, किसी पे 1000 व्यू, किसी पे 1200 व्यू, ऐसे हैं। अगर मुझे व्यू नहीं आ रहे तो क्या मैं वीडियो बनानी छोड़ दूँ? मुझे कैमरा फेस करने नहीं आता तो क्या मैं वीडियो बनानी छोड़ दूँ? भाई ऐसा सबके साथ होता है। जब तक हम कंटेंट डाल लेंगे ना, तो हमें पता भी नहीं होता कि हमें डालना क्या है, बोलना क्या है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम वीडियो बनानी छोड़ दें, हमें व्यू नहीं आ रहे, लाइक नहीं आ रहे, तो वीडियो बनाना छोड़ दें। तो भाई सीखते सीखते बंदा सीखेगा। हम स्टार्ट ही नहीं करेंगे तो बात कैसे बनेगी, कैसे ग्रो करेंगे हम? भाई सोशल मीडिया पे अंधा पैसा है, अंधा पैसा। मेरे फील्ड में इतनी टॉप टॉप, इतनी बेहतरीन बेहतरीन रील आ रही हैं जिनकी शक्ल मैटर नहीं करती, उनकी स्किल मैटर करती है। उनके पास में वो स्किल है कि भाई उन्होंने अपनी वीडियो में ना तहलका मचा रखा है एडिट करने में। कमाल की वीडियो बना रखी है भाई साहब। शक्ल अच्छी नहीं है उनकी, लेकिन वो ग्रो कर रहे हैं। मिलियंस में उनके व्यू हैं, लाइक हैं मिलियंसों में। ठीक है भाई, तो मैटर नहीं करता। हमें स्टार्ट करना है, कैसे भी है स्टार्ट करो। तुम्हारे पास में फ़ोन कैसा है मैटर नहीं करता, तुम्हें बस बोलना है कैमरे के सामने।